दोस्तों, हर लड़का यूट्यूब पर एक वीडियो को देखता है। इसमें दिखाया जा रहा था कि एक टॉय को काटते हैं तो उसके अंदर से एक छोटा टॉय बाहर निकलता है, जिसे देखने के बाद मुझे हर लड़के को इस वीडियो पर यकीन नहीं होता, तो भाई ने वीडियो रियल लाइफ है उसे चेक करने के लिए मार्केट से सेम वैसा ही टॉय को खरीद लाता है। तो वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना। आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले गाइज अपने पैसों से ज़्यादा अपनी मम्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिख देना गाइज। तो यार, जब बंदा अपने टॉय को जैसे ही काटता है तो उसके अंदर से एक छोटा टॉय बाहर निकलता है, मतलब गजब यार।